हेलो फ्रेंड्स एंड वेलकम टू माय चैनल फूड गुरुजी। दोस्तों आज जो है एक फूड व्लॉग नहीं होने वाला है क्योंकि अभी मुझे टाइम नहीं लगा है। मोस्टली इस वीकेंड पे मैं अभी जाने वाला हूँ कोई फूड व्लॉग रिकॉर्ड करने के लिए। तो दोस्तों आज जो है मैंने ऑर्डर किया है ये पैकेज जो कि है आप देख सकते हो हाई प्रायोरिटी। ये है पोको F1 फ़ोन मैंने अभी ऑर्डर किया है जो कि आ चुका है। इससे पहले जो है मैं ये OnePlus 6 यूज़ कर रहा हूँ, ऑलमोस्ट 1 महीने के करीब हो गया है। तो अभी मैंने पोको फ़ोन परचेज़ किया है। तो आइए इसकी अनबॉक्सिंग करते हैं और देखते हैं इसको कैसा है ये। लेट्स गो। ओके गाइस, तो अभी जो है मेरे पास ये बॉक्स जो पैकिंग है इसमें से आई गेस निकली है। मैंने mi.com से ऑर्डर किया है और आइए इसको खोलते हैं हम। ओके, तो ये बेसिकली फ़ोन है। पैकिंग में इनको एक थम्स अप देता हूँ मैं। पैकिंग में इनको कोई भी प्रॉब्लम नहीं है। देखिए मैं आपको एक बार ये इसकी सारी वो दिखाना चाहूँगा। स्नैपड्रैगन 845 है, लिक्विड कूलिंग सिस्टम है, AI का ड्यूल कैमरा है और 4000 mAh की बैटरी है, लिथियम आयन बैटरी, और स्टील ब्लू 64 6GB वाला वेरिएंट है, मेड इन इंडिया। तो दैट इज़ इट। तो आइए इसको हम खोलते हैं। अभी मेरे पास अभी जो है कटर नहीं है, तो आई एम श्योर कि सीज़र भी मेरा काम कर देंगी। ये लीजिए, प्लास्टिक पेपर जो है, सील जो है इसमें लगी हुई है, डू नॉट एक्सेप्ट इफ़ सील इज़ ब्रोकन। तो अगर आप भी ये फ़ोन ऑर्डर करते हैं तो एक्सेप्ट मत कीजिएगा, कंपनी पॉलिसी है। क्या बात है। सबसे ऊपर आई गेस इसमें मोस्ट प्रोबेबली एक कवर और कुछ पेपर वर्क होगा। जी हाँ, ये एक कवर है। तो आइए हम इसे सबसे पहले निकालते हैं। कवर जो है बहुत ही मैं कहूँगा चीप क्वालिटी का है, लेकिन एक कवर है। जब तक मार्केट में इसके और कवर नहीं आते तब तक हम इसको यूज़ कर सकते हैं। ये कुछ बेसिक इसका पेपर वर्क है जो कि इंग्लिश में है, जो क्योंकि चाइनीज़ वाले वेरिएंट में चाइनीज़ में होगा, तो इसको भी हम कभी नहीं पढ़ने वाले हैं। और ये देखिए, ये है हमारा हैंडसेट। तो क्या बात है। ये मैं फ़ोन कहूँगा हाथ में लेने से पहली बार थोड़ा सा हैवी है। तो आइए हम इसके सबसे पहले ये जो इसका स्क्रीन कवर है ये उतारते हैं, और पीछे जो है पीछे भी इसके काफ़ी सारे स्टिकर्स लगे हुए हैं, वो सब हम उतार लेते हैं। ये लीजिए, क्या बात है। कैमरा पे भी एक स्टिकर लगा हुआ है जो कि बहुत ही रेयरली मिलता है। इसको रखते हैं अभी हमको 1 सेकंड के लिए साइड में, और साथ में हमें मिलती है एक टाइप A टू टाइप C केबल। ये देखिए टाइप C केबल, जो कि एक अच्छी बात है, फास्ट चार्जिंग को यही सपोर्ट करती है। तो और हमें मिलता है एक Xiaomi का फास्ट चार्जर जो कि 5 एम्पियर 3 वोल्ट का चार्जर है। जी हाँ, और साथ में हमें मिलता है एक सिम इजेक्टर टूल जो कि मैं अभी आपको दिखाना भी चाहूँगा। तो आइए दोस्तों अभी हम एक बार चेक करते हैं इसको। जी हाँ, ये एक हाइब्रिड सिम स्लॉट है जो, तो आप इसको एक्सपेंड भी कर सकते हैं स्टोरेज को। मैंने जो है वो 64 GB और 6 GB का वाला रैम वेरिएंट लिया है। ये देखिए स्टील ब्लू कलर, मैं कहूँगा ये बहुत ही शानदार कलर है ये आई गेस। तो आइए इसको हम स्टार्ट करते हैं एक बार।
पोको बाय शाओमी। जो स्क्रीन है काफ़ी शाइनी है मैं कहूँगा। तो इसके कवर को भी हम एक बार लगा लेते हैं। कवर जो है वो बहुत अच्छे से फिट हो गया है। MIUI 9, यस, इंग्लिश इंडिया, कंट्री भी हम इंडिया में ही रह रहे हैं। ओके गाइस, तो अभी जो है मैं एक बार यहाँ पे इसको पूरा बूट करता हूँ, फिर आपसे मिलता हूँ इसको बूट करने के बाद। तो सिर्फ 1 मिनट का समय दीजिए मुझे। ओके गाइस, तो अभी जो है मैंने फ़ोन को पूरा बूट कर लिया है। आप देख सकते हो ऑलमोस्ट स्टॉक एंड्रॉयड वाला व्यू आ रहा है। ये पोको लॉन्चर है इनका, जिसमें अलग अलग कैटेगरीज़ में इन्होंने ऐप्स को डिवाइड किया गया है। आप देख सकते हो इसमें माइक्रोसॉफ्ट की भी कुछ ऐप्स हैं और शॉपिंग का, फाइनेंस, बिजनेस, लाइफस्टाइल, फोटोग्राफी, गेम्स, आपको अलग अलग कैटेगरीज़ यहाँ पे मिल जाएंगी। और अगर आप किसी को हाइड करना चाहो तो आप यहाँ से उसको हाइड भी कर सकते हो। तो मैं तो अभी सभी रखने वाला हूँ। ये आप देख सकते हो इनकी पोको थीम पे भी मैंने सेटअप किया हुआ है। और ये कुछ ऐप्स अभी जो हैं वो डाउनलोड हो रही हैं। तो अगर मैं इसकी सेटिंग्स में एक बार जाकर देखूं, अबाउट फ़ोन में, जी हाँ, 64 GB में से मुझे 52.61 GB जो है वो स्टोरेज मिली है। 6 GB रैम है और एंड्रॉयड 8.1 ओरियो वाला वर्जन है, आप देख सकते हो। अगर मैं फिंगरप्रिंट की बात करूं, फिंगरप्रिंट सेंसर इसका काफ़ी फास्ट है। फेस अनलॉक जो है वो मैंने अभी तक किया नहीं है इसमें इंस्टॉल, तो फेस अनलॉक का और इसकी बैटरी लाइफ का मैं अगली वीडियो में बताऊंगा। आप बाकी अगर मैं इसके कैमरा की बात करूं तो ओके, जी हाँ, अगर मैं इसके कैमरा की मैं बात करूं, शटर काफ़ी फास्ट है। पोर्ट्रेट मोड में अगर मैं बात करूं, अगर हम पिक्चर्स को भी देखें तो जी हाँ, डिटेलिंग जो है वो काफ़ी सही मिल रही है हमें। बाकी इसके कैमरा का भी मैं एक प्रॉपर रिव्यू बना के वीडियो डाल दूंगा। और अगर मैं फ्रंट फेसिंग कैमरा की बात करूं तो पोर्ट्रेट मोड और नॉर्मल मोड, जी हाँ, आप देख सकते हो डिटेलिंग जो है वो काफ़ी सही मिल रही है। लेकिन इसका जो बुके इफ़ेक्ट भी आप देख सकते हो, काफ़ी हद तक इसमें सही बुके इफ़ेक्ट लग रहा है। लेकिन जो कैमरा इसका OnePlus 6 जितना अच्छा मुझे अभी लग नहीं रहा है। बाकी मैं टेस्ट करके फिर आपको बताऊंगा। ओके गाइज, तो दैट्स इट। अब मैं अगले कुछ टाइम तक इसको ड्यूअल 4G वोल्टी के साथ यूज़ करने वाला हूँ, ताकि आपको पूरा बैटरी बैकअप इसका कितना रहता है वो सारी जानकारी मैं दे पाऊँ। सो गाइज दैट्स इट। ये थी आज की एक हमारी काइंड ऑफ टेक अनबॉक्सिंग वीडियो। ओके गाइज, तो ये जो है अभी इस फ़ोन को आप ये देखिए, ये इसका फिंगरप्रिंट सेंसर लॉक है जो कि काफ़ी फास्ट है। और साइड बाय मेरे पास है OnePlus 6। अगर आप चाहते हो कि मैं इन दोनों का कंपैरिजन वीडियो बनाऊं तो मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइए। ऑल्दो मैं इसका एक बनाऊंगा गेमिंग का और इनकी बैटरी ड्रेनिंग टेस्ट कि कितने टाइम में इनकी बैटरी ड्रेन होती है। इसको मैं ऑलमोस्ट 1 महीने से यूज़ कर रहा हूँ। इसको भी मैं अपने प्राइमरी फ़ोन की तरह यूज़ करूँगा अगले 1-2 महीने के लिए, तो तब देखते हैं। ओके गाइज, अगर ये वीडियो आपको अच्छी लगी तो मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइए। अगर आपका और कोई सजेशन है तो वो भी बताइए। अगर वीडियो आपको पसंद आई हो तो दे दीजिए इसे थम्स अप, अगर पसंद ना आई हो तो दे दीजिए एक थम डाउन, नो प्रॉब्लम। लेकिन कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि क्या आपको कमी लगी। तो ओके गाइज, ऑन दैट नोट मैं आपसे विदा चाहूँगा। अब ये अभी मैं इसको यूज़ करने वाला हूँ, ये कवर, इस कवर के ही साथ मोस्ट प्रोबेबली। ओके गाइज, अगली वीडियो में मैं आपको मिलता हूँ, तब तक के लिए सी या।